वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं रिलीफ न्यूज एचडी। मैं हूं आपका होस्ट फरियाद अहमद। खबरों का सिलसिला जारी करते हैं और खबर शामिल करते हैं जंग से। रिपोर्ट राना शहबाज अजीज। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के विजन के तहत महकमा लाइव स्टॉक ने वेटरनरी खिदमात को पेशावराना मियार, तेज तर फराहमी और मुकामी सतह पर मौसर रसाई से हमकिनार करने के लिए अमली इक़दाम का आगाज़ कर दिया। जिला में पैरा वेटरनरी स्टाफ को 62 मोटर बाइक्स फराहम की गई। डिप्टी कमिश्नर अकबर बिंडर ने वेटरनरी स्टाफ में मोटर बाइक तकसीम किए।